શું કેવું છે બોલો. હા, પણ તમને હું જોયા નથી. તમે બોલવાનું શરૂ કરો ને, આવી જશો. હા હા, બસ હવે દેખાય છે. હા, દેખાય છે. અચ્છા દાદાજી, જય કૃષ્ણ. દાદા, ગોટ ઇટ? કેન યુ હિયર મી? મને સાંભળી શકો? બેન, આઈ કેન હિયર યુ. ભાવના, હા, યુ કેન, આઈ કેન હિયર યુ. યુ કેન હિયર મી? દાદાજી, તમે તો બહુ જ 100 વર્ષ ઉપર બહુ જીવાના છો. તમે મેન્ટલી ને બોડી બહુ જ હેલ્ધી ને સ્ટ્રોંગ છો, અને તમારી અમને બહુ જ જરૂરત છે. તમારા જેવા માણસો અમારા કુટુંબમાં નથી. તમારા આશીર્વાદ છે, બહુ સારું છે અમને. હા, તમે બહુ સારું જીવતા છો, તમારી તો બહુ જરૂર છે અમને. હવે હું બધાને મ્યુટ કરી દઉં છું. આપ ફરીથી અનમ્યુટ થઈ જાઓ. ક્યાં કેજો આપને અનમ્યુટ કરે. બસ, બરાબર. શરૂ કરો દાદા. સીધું સીધું શરૂ જ કરવાનું છે. હેલો, આપ શરૂ કરો દાદા. આપ 5 મિનિટ, 5-7 મિનિટ પછી કરવું હોય તો હું 5 મિનિટ બીજું કઈ કરું. એ તમારે જે કરવું હોય તો તમે કહો છો. એમ નહીં, આપને જેમ ઠીક લાગે એમ. આપ શરૂ કરો. કમ્ફર્ટેબલ છો તો શરૂ કરી દો. ચાલો કરી દઈએ શરૂ. ઓકે ઓકે દાદા. રૂબરૂ તો મિલ સકતે નહીં હૈ, લેકિન અચ્છી બાત યે હૈ કે યે એક ઝૂમ કે બારે ભી તો થોડા સંસર્ગ હોતા હૈ, થોડા થોડા મિલ સકતે હૈ, બાતે ચીતે કર સકતે હૈ. અચ્છી બાત હૈ, મેં સમજતા હું. એક દૂસરે કા લાભ મિલતા હૈ, એક દૂસરે સે થોડી થોડી બાતે કર સકતે હૈ. એસી અચ્છી બાતે કરને કે લિયે મહિને ખુદ દો નામ આપકો દિયે થે હરીશભાઈ કો. એક થી હમારી બેન રંજના મિશ્ર, પ્રોફેસર રંજના મિશ્ર, ઉસકા તો લેક્ચર હો ગયા, વો તો આઈ થી ઓર હિન્દી ઉર્દુ સાહિત્યકાર કે બારે મેં બહોત અચ્છા સા લેક્ચર ઉસને દિયા. બહોત અચ્છા સા ઇસી સે શેર્ડ અ લોટ ઓફ ઉર્દુ એન્ડ હિન્દી પોએટ્રી વિથ અસ. ઓર દૂસરે એક નામ દિયા થા બહોત અચ્છા મહિને, ડોક્ટર ભાગ્યેશ ઝા કા. ડોક્ટર ભાગ્યેશ ઝા હુ વોઝ ધ ચીફ સેક્રેટરી ઓફ ગુજરાત. બહોત વિદ્વાન હૈ ગુજરાતી સાહિત્ય, સંસ્કૃત સાહિત્ય, અંગ્રેજી સાહિત્ય ઓર સંસ્કૃત કા ભી. સંસ્કૃત મેં ભી બોલતે હૈ, સંસ્કૃત કા ભી ભાષણ કર સકતે હૈ. ઉન્હોને સંપર્ક કિયા ઓર ઉનકા સંપર્ક હુઆ ઓર ઉન્હોને બોલ રહા હૈ. હા બોલા કે હા મેં જરૂર આઉંગા કરકે. તો ભી નાઉ ધ મેટર ઇઝ વિથ મોદી સાહેબ ટુ કોન્ટેક્ટ હિમ, ગેટ હિઝ ડેટ ફિક્સ્ડ એન્ડ ઓલ ધેટ. તો યે હોને વાલા હૈ, તો યે અચ્છી બાત હૈ. મેં આઉં અબ આજ કા હમારા વિષય પર, નારી શક્તિ કી બાત હૈ. નારી શક્તિ કી બાત જો, નારી શક્તિ મહિને કી, નારી કી નઈ દિશા, નારી કા સશક્તિકરણ, વિમેન્સ એમ્પાવરમેન્ટ જિસકો અંગ્રેજી મેં હમ કહેતે હૈ, વો વિષય પર બહુ કુછ કહા જતા હૈ. બહુ કુછ બાતે હો રહી હૈ, બહુ કુછ લેક્ચર વગેરે હોતે, કામ ભી વો દિશા મેં બહુ હો રહા હૈ. વી આર પાસિંગ થ્રુ એ સ્ટેજ ઇન લાઈફ, હ્યુમન લાઈફ, વેર ધી એમ્પાવરમેન્ટ ઓફ વિમેન ઇઝ વેરી મચ ધ સબ્જેક્ટ ઇટસેલ્ફ, એન્ડ ધ વર્ક ઇન ધ ડિરેક્શન ઇઝ વેરી મચ ઇન ધ ફોરફ્રન્ટ. તો યે ચલતા હૈ, નારી મુક્તિ એક સનાતન વિષય હૈ, આજ કા વિષય નહીં હૈ. સદીઓ સે માનવ જાત કી ઉત્પત્તિ હુઈ, તબ સે નારી મુક્તિ કા એક વિષય, નારીઓ કે બાબત મેં ખાસ વિચાર કરના, ખાસ ઉનકી સાથ સમાજ મેં સ્થાન હોના, એક પ્રકાર કા કોઈ દફે પોઝિટિવ હોતા હૈ, કોઈ દફે નેગેટિવ હોતા હૈ, કુછ ને કુછ બાતે નારી કે વિષય મેં હમેશા ચલતી આઈ હૈ. લેકિન મેં કહેતા હું કે લાસ્ટ સેન્ચુરી, અપની 20th સેન્ચુરી, ઉસમે જો જીતના કામ હુઆ એ વિષય મેં, નારી શક્તિ કે બારે મેં, let's say
स्त्रियों के बारे में एज ए होल एम्पावरमेंट ऑफ वीमेन कहे तो, ये उनके लिए इंडिपेंडेंस की बात कहे तो, उनको ये ए विषय में बहुत अच्छा सा काम लास्ट सेंचुरी में हुआ। मुश्किलें तो बढ़ती थी उस टाइम पर भी थी, आज भी बढ़ती है, लेकिन सोसाइटी एट लार्ज, समाज हमारा, इट हैज बिकम कॉन्शियस नाउ, फार मोर कॉन्शियस टूडे देन वी एवर वेयर अबाउट द वीमेन्स राइट्स, वीमेन्स पोजिशन इन द सोसाइटी, उनका एम्पावरमेंट, उनकी जो स्वतंत्रता होनी चाहिए, एक नारी का एक रिकग्निशन होता है एज ए ह्यूमन बींग, वो शायद लास्ट सेंचुरी 20वीं सदी में बड़ा अच्छा सा हुआ। कई कई बातें होती है कि उसका निवारण के लिए कभी कभी सॉल्यूशन निकालते हैं उनको, तो समटाइम्स द सॉल्यूशन देमसेल्फ बिकम ए प्रॉब्लम फॉर वीमेन, कई कई प्रकार के होते हैं। पर देखिए, एक निवारण के लिए बड़े अच्छे से सजेशंस दिए गए हैं। गांधी जी के टाइम में तो खास हुए, तो गांधी जी के टाइम में भी एक आज़ादी की लड़त थी, आज़ादी की लड़त से साथ में साथ में स्त्री स्वतंत्र, वो विषय भी ये हुआ। कभी कभी हम बात करते हैं कि स्त्रियों को टीका भी करते हैं आज, कि भाई तो कपड़े ऐसे पहनती है, ये ऐसे पहनती है, तो इसे लिए पुरुषों थोड़े ढीले स्वभाव के होते हैं, वो उनकी छेड़ती करते हैं, बलात्कार भी बहुत होता है, त्रास भी बहुत है। आज देखते हैं हम समाज में कि ये दिशा में भी बड़ी गंभीर परिस्थिति स्त्रियों के लिए खड़ी हो गई है। तो लेकिन मैं ये कहता हूँ कि भाई ये स्त्रियों को ही दोष क्या देता है, ऐसे कपड़े पहनती है, अपने ये करती है, रात को 8 बजे से बाहर नहीं निकलना चाहिए, ऐसा के लोग कहते हैं स्त्रियों को क्यों, अरे कौन उनको हैरान करता है, कौन उनको परेशान करता है, कौन उनकी छेड़ती करता है, पुरुष करते हैं, करने वाले तो वो है ने, तो पीछे वो करो ना, बंद कर दो, 8 बजे से कोई पुरुष को बाहर नहीं निकलना चाहिए शाम को, क्योंकि स्त्रियों बाहर निकलती है, उनको घूमना है बाहर, तो पुरुषों को बोलो कि नहीं तुम मत निकलो बाहर, यू बेटर बी एट होम। तो कैसे अलग अलग प्रकार के सॉल्यूशन, अलग अलग प्रकार की बातें हम ये करते हैं। तो ये जो कुदृष्टि वाले जो है उनको भी काबू में लाना, स्त्रियों की स्वतंत्रता मिले, जैसे कि पुरुष घूमता है, स्त्रियों के ड्रेस के बारे में हम बातें करते हैं कि इतना टूंका पहनती है, उनका ये पहनती है वो, तो पुरुष क्या आधी धोती पहनी, बंडी पहनी, नहीं पहनी, ऐसा पहने, कपड़े इधर उधर के हुए करके नहीं निकलते हैं, तो वाई ओनली थिंक ऑफ वीमेन, वाई ओनली क्रिटिसाइज द वीमेन फॉर देयर ड्रेसेस एंड ऑल दैट, पुरुष को क्यों नहीं कहते हो, बोथ बनने साइड को देखना है, अच्छी तरह से देखना है, एंड वी हैव टू सी फ्रॉम ए पॉइंट ऑफ व्यू दैट वीमेन आर एज ह्यूमन एज वी आर एज मैन आर। तो मैन को ये समझना चाहिए कि भाई यू कैन नॉट, एक एक पुरुष समाज हो गया उसका मतलब ये नहीं कि स्त्रियों को एक गुलाम की माफक, स्त्रियों को एक सप्रेस्ड, ऐसी कम्युनिटी, एक अलग कम्युनिटी वैसा करके विचार करना चाहिए। पुरुष प्रधान में ये नारी मुक्ति की बातें आज की नहीं, ये सदियों से चलती आती है, पूरा इसे भगवान मनु ने शुरू की, हम मनु भगवान, मनु को हम भी आगे मनु श्रुति में उन्होंने बहुत वी मनु को मनु द ग्रेट लॉ गिवर करके कहते हैं, और मनु श्रुति में बहुत लिखा है उन्होंने, और देखो ये मनु को जो पूजने वाले हैं ना, आज हम मनु को भगवान कहते हैं, क्रिएटर ऑफ मैनकाइंड, ये वगैरह द ग्रेट लॉ गिवर कहते हैं, उसने शुरुआत की कायदे से, कायदे लगाए, देखो ना उसने क्या क्या किया, उसने कहा, मनु ने कहा पिता रक्षति कौमार्ये, पिता रक्षति कौमार्ये भर्तु रक्षति यौवने, पुत्र रक्षंती वार्धक्य न स्त्री स्वातंत्र अर्हति। कहता है कि जब छोटी बच्ची होती है तब पिता उसका पालन करता है, युवान हुई, युवती हुई तो उसका पति उसका ध्यान रखता है, और बुढ़ी हुई, वृद्धा हुई तो उसके बच्चे उसके ध्यान रखते हैं, तो स्त्री को स्वतंत्र देने की जरूरी क्या है, वेयर इज द नीड फॉर गिविंग इंडिपेंडेंस, स्त्री को आत्मनिर्भर बनाने की जरूरी क्या है, ये मनु ने कहा है। और मनु के कई कई बातें मैं आई एम पुटिंग फ्रॉम मनुस्मृति,
देखो मनुस्मृति में क्या लिखा है, ये कहता है कि एक श्लोक देखो उसका 154, श्लोक नंबर 154, 154वां और अध्याय 5, चैप्टर नंबर 5, उसमें कहता है पति अगर दुराचारी हो, अन्य स्त्री में आसक्त हो, विद्या रहित हो, तो भी स्त्री को उसकी निरंतर देव भगवान के जैसी सेवा करने की है। पति बेवकूफ है, गता हुए ये वगैरह कुछ भी हुए, स्त्री तो स्त्री की फर्ज ये है कि उसकी सेवा करनी चाहिए, उसको भगवान समझ के, प्रभु समझ के उसकी सेवा करनी चाहिए। ये मनु भगवान कहते हैं, एंड आई एम कोटिंग स्वामी श्लोक, जित मनुस्मृति देख लदा, अगेन आई रिपीट, अध्याय 5वां और श्लोक 154। और कहता है आगे, जो स्त्री पर पुरुष के साथ चली जाती है, दैट मीन्स के जो स्त्री बेवफा है, जो स्त्री बेवफा है, तो राजा को उस स्त्री को लोगों के बीच उसके टुकड़े करके कुत्ते को खिलाने खुला देना चाहिए। समझा कितनी क्रूर भाषा है, कितनी क्रूर बातें हैं। स्त्री बेवफा हुई तो उसको ये करने का, काटो मारो उसको, टुकड़े करो और कुत्तों को खिलाओ पब्लिक में, और पुरुष बेवफा उसका क्या करते हो? कभी नहीं, नो, मनु ने कुछ नहीं बोला, मनु ने कुछ नहीं बोला कि ये ये ये, ये स्त्री के लिए है। और ये अध्याय में कोट करता हूँ, रीड चैप्टर नंबर 8, मनुस्मृति का चैप्टर नंबर 8, श्लोक 371, श्लोक 371। तो ये है तत्कालिक से उसके उम्र के शादी के बारे में वो भी लिखा है, उसने लिखा है कि जो 30 साल का आदमी, 30 years old man, उसकी पसंदगी की 12 साल की कन्या, उसकी पसंदगी की, that is his privilege to select, और कन्या भी 12 साल की, 12 साल की साथ विवाह करना चाहिए। A man of 30 should marry a girl of 12 years age, a girl of his choice. ये लड़की को नहीं दिया कि पुरुष पसंद करना उसको गिर दो, ये मनु भगवान कहता है। और 24 साल का जो लड़का है अगर, तो 8 साल की कन्या होनी चाहिए उसकी चॉइस की। ये देखिए श्लोक नंबर 94 इन अध्याय नंबर 9वें अध्याय में ये श्लोक है। तो ये इसी बातें बहुत है। एक और श्लोक है, रजस उल्लास स्त्री के साथ बातचीत करनी नहीं चाहिए। यू शुड नॉट टॉक विथ ए गर्ल विच इज इन मंथली कोर्स, मंथली बैठी है उसमें, उसको यू शुड नॉट बी टॉकिंग टू हर, बाहर रखने के अलग, उसकी शी शुड बी ट्रीटेड एज बीइंग समबडी डिफरेंट एंड डिस्टेंट फॉर दोज डेज, ये मनुस्मृति कहता है। तो अधिकतर सूचनाएं जो है ना मनुस्मृति में, एंटी विमेन, और स्त्री को आदेश दिया है तेरे को ये करना, तेरे को ये नहीं करना, तेरे को ये नहीं करना वगैरह, एक उसकी बहुत लंबी सी ऐसी सूची है कि समथिंग दैट विमेन शुड बी डूइंग एंड शुड नॉट बी डूइंग वगैरह। ये पुरुष के बारे में इतना नहीं लिखा है, लगभग सब विधान स्त्री का शोषण करना, स्त्री के ऊपर सीतम गुजारना वैसे प्रकार का है। कभी कभी यस फॉर एक्सेप्शन, कभी कभी विरोधाभास भी है, बट दे आर नॉट इन प्रैक्टिस, पर भाषा में है, लखन में है। यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता, यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते, अरे देव खेलते हैं, देव खुशी खुशी होते, राजी होते, जहाँ नारी को पूजन होता है, नारी का पूजन होता है। भाई कहाँ देखा ये, have you ever seen it? बातें करते हैं खाली बातें वगैरह, दूसरा तो कुछ नहीं। बाकी जो वर्तन में, तो मनु ने जो लिखा, वो जो अध्याय मैंने कोट किया, जो श्लोक मैंने कोट किया, उसमें ही होता है। यही कहने वाला मनु आगे भी एक अच्छी बात कहता है, भी कहता है कि स्त्री को अपनी रक्षा खुद करनी चाहिए। श्लोक नंबर, श्लोक नंबर 12 में, 9वा अध्याय में, 9th चैप्टर, शी शुड बी इंडिपेंडेंट प्रोटेक्ट हर सेल्फ, ये भी कहता है, पर कहाँ कैसे करेगी वो,
वो कहता है कि अपनी रक्षा खुद करनी चाहिए और जो खुद की रक्षा करती है वही स्त्री सुरक्षित रहती है, शी ऑल्सो रिमेन्स प्रोटेक्टेड। तो ऐसा भी कहा, बट क्वेश्चन इज के अल्टीमेट स्त्री के लिए लाचारी ही है। देर इज नथिंग लाइक इंडिपेंडेंस, नथिंग लाइक आत्मनिर्भरता, नथिंग लाइक सेल्फ रिलायंस फॉर विमेन। मनुस्मृति का भी टोटल कंक्लूजन तो यही आता है। अरे ये बात हमारे हिंदुस्तान में ही से ऐसा नहीं है, पूरे विश्व में वही परिस्थिति है। मिडिल एजेस में यूरोप में एक कहावत थी, ये कहावत थी नॉर्मली सेड एंड प्रैक्टिस। क्या कहते थे, इफ यू आर ए ब्लैक और ए ज्यू और ए वुमन, यू हैव टू प्रूव योरसेल्फ टू बी गोल्ड टू बी एक्सेप्टेड एज सिल्वर। अगर बरोबर सोने हो नहीं, इफ यू आर गोल्ड तो लोग मानेंगे कि हाँ तुम सिल्वर हो, यू माइट बी एक्सेप्टेड एज सिल्वर इन दैट केस। ये ज्यू के बारे में कहा, काले लोगों के बारे में कहा गया और स्त्री के लिए भी कहा। ऑल तो स्त्री के लिए भी यूरोप में, सब दुनिया भर में यही बातें चलती है। कम नसीबी हमारी भारत में ये है कि कुछ मान्यताएं कबूल, हमारे वहां इतनी जोर से चली कि स्त्री को एक सेकंड सती का रिवाज आया, उसको समझो कि हस्बैंड वाज एवरीथिंग फॉर हर एंड नथिंग, बातें करते थे एक बाजू हिपोक्रेसी हमारी और दूसरी बाजू प्रैक्टिस वाज एंटायरली डिफरेंट। हम तो गाते थे, हमारी क्या स्तुति थी, या देवी सर्वभूतेषु शक्ति रूपेण संस्थिता, नमस्तस्मै नमो नमः, या देवी सर्वभूतेषु शांति रूपेण संस्थिता, नमस्तस्मै नमो नमः। ऐसे कहते थे, या देवी सर्वभूतेषु विद्या रूपेण संस्थिता, नमस्तस्मै नमः। वर्तन में कभी रखा, डिड वी एवर डू इट, नो। वही स्त्री जिसकी ये कहते हैं देवी है, देवी ये कहते थे उसको सती होना है, विधवा हुई तो बिल्कुल बहिष्कार फ्रॉम द सोसाइटी, एंटायरली डिफरेंट काइंड ऑफ लाइफ, लो काइंड ऑफ लाइफ। आज भी विधवाओं के आश्रम है बनारस में वगैरह, देखो तो कितनी विधवाओं की, कितनी गरीब, कितनी एक दयाजनक वैसी परिस्थितियां हैं। और विलायत में भी वही था, ऐसा नहीं है कि हमारे वहीं, ओवरऑल ओवर द होल वर्ल्ड स्त्रियों की यही परिस्थिति रही है। अरे विलायत में तो हराजी होती थी, डू यू नो द लास्ट हराजी, लास्ट जो नीलाम, ये उनका जो ऑक्शन, औरतों को खड़े किए जाते एक प्लेटफॉर्म पर, और भाव बुलाए जाते थे, उसके हराजी हो रही थी। 1884 में रिकॉर्डेड वन लास्ट हराजी है इंग्लैंड की, 1884 तक ये चलता था। पीछे धीरे धीरे विमेन्स जागृति आई, गलियों में निकलती थी औरतें बेड़ी और साकड़ ये करके निकल, बेड़िया पहन के अपनी, उनकी जो गरीब परिस्थिति थी, उनकी जो दयाजनक परिस्थिति थी वो बतलाने के लिए धीरे धीरे जागृति आई। और इंग्लैंड में लीडरशिप आई, कई अच्छी अच्छी लोग, लेडी बोनाम कार्टर जैसी एक लेडी आई, बहुत अच्छा काम किया उसने, लेडी बोनाम कार्टर। तो उसने तो ऐसे धीरे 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 करके, अरे मैं जानता हूँ, आए अनुभव मैंने देखा है, कॉन्वोकेशंस में ब्रिटेन की यूनिवर्सिटियों में कॉन्वोकेशंस में वीमेन वर नॉट अलाउड, ऑक्सफर्ड कैम्ब्रिज में एंट्री नहीं थी वीमेन के लिए, और कॉन्वोकेशन जब होता था तब दे वर नॉट परमिटेड इनसाइड द कॉन्वोकेशन। और कॉन्वोकेशन में कभी जब शुरू हुई है स्त्रियों की हाजिरी, उनकी प्रेजेंस वाज स्टार्टेड टू बी एक्सेप्ट, पहले तो जब आती थी तब उनको धक्का मार के निकाल देते थे कॉन्वोकेशन में से। तो लेडी बोनाम कार्टर वगैरह आई, जो श्री जीजस धीरे धीरे फेरफार हुआ, कॉन्वोकेशन में आने लगी वगैरह, तो भी वो वाइस चांसलर हैं, या तो जो चीफ गेस्ट होगा कोई लॉर्ड सो एंड सो वगैरह,
वो क्या संबोधन करता था ऑडियंस को, ये कहता था जेंटलमैन एंड पीपल, लेडीज नहीं बोलता था, लेडीज एंड जेंटलमैन नहीं, जेंटलमैन एंड पीपल, जो पुरुष थे वो जेंटलमैन थे और बाकी तो प्रजा थी, वीमेन वो तो प्रजा थी, जेंटलमैन एंड पीपल ऐसी ये थे। तो उसने तो लेडी बोनम कार्टर और उसकी जो ये थी साथ में कंपेनियंस उसमें काम करने वाली वगैरह, उन्होंने भी बुक का सहारा लिया, बहुत बहुत ही अपना सहन की, और ये करके धीरे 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 1928 में उनको मताधिकार मिला स्त्रियों को। तब तक नो, दे वर नॉट अलाउड टू वोट, दे वर नॉट अलाउड टू बी इलेक्टेड, ये परिस्थिति थी। तो हमारे वहां फॉर्चुनेटली गांधी जी आए और गांधी जी के साथ स्त्री स्वतंत्र वो उसकी लड़त करनी ही नहीं पड़ी, समाज में रही, समाज में डिफिकल्टीज प्रॉब्लम्स वगैरह सब रहे, लेकिन सामाजिक परिस्थिति है, एक कायदे से समझो फ्रॉम पॉलिटिकल फ्रॉम सोशियोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू, गांधी जी आए तो गांधी जी की जो आजादी की लड़त थी उसकी साथ में ही स्त्री स्वतंत्र का इश्यू भी सॉल्व हो गया, साथ में स्त्री आने लगी, स्त्री जेल में भी लगी, स्त्री पॉलिटिकल लीडर भी बनी, बहुत धीरे धीरे करके बहुत आगे बढ़ गए। और ये वी वेर वेरी फॉर्चुनेट कि हमारे वहाँ तो जब वोट अधिकार आया पहले 1937 में लोकल असेंबली के लिए, एंड देन बी केम इन 1947 इंडिपेंडेंस आई, तो ऑटोमेटिकली द विमेन्स दे गॉट द राइट टू वोट, टू बी इलेक्टेड, टू बिकम टू ऑक्यूपाई प्लेसेस ऑफ पावर। ये सामाजिक परिस्थिति अलग थी बट पॉलिटिकल राइट्स दे वर गिवन स्ट्रेट अवे। अभी देखो इवन स्विट्जरलैंड देयर वीमेन वे हैड नो राइट टू वोट, दे गॉट देयर राइट टू वोट 1 ईयर आफ्टर वी डिड। हमारे वहां 1947 में मिल गया राइट अलोंग विद द एंटायर पॉपुलेशन, बट देयर इन स्विट्जरलैंड द वीमेन गॉट राइट टू वोट ओनली 1948, एक साल हमारे बाद। तो ये परिस्थिति थी। तो नारी स्वातंत्र की लड़त हमारे माँ तो पॉलिटिकल स्वातंत्र पॉलिटिकल इंडिपेंडेंस के साथ अभिप्रेत थी, इट वॉज पार्ट ऑफ इट, इट वॉज गांधी जी ने अलग अलग विषय भी आजादी की लड़त के, जैसे कि कहा कि दरिद्र नारायण की सेवा करो, जय जय के दलितों की बात की, अछूतों की बात की, अस्पृश्यता, ये सब साथ में दिए और फॉर्चुनेटली वी सक्सीडेड इन दैट। क्वेश्चन ओनली रिमेन हाउ टू इम्प्लीमेंट, हाउ टू मेक इट अ पार्ट एन इंटीग्रल पार्ट ऑफ इट्स रीचिंग्स एंड व्हाट द लीगल राइट्स वेयर इनटू द बिहेवियर ऑफ द सोसाइटी। ये टाइम लगता है, ये इसमें हम इतने सक्सेसफुल नहीं गए। आज भी मैं कहूँ कि स्त्रियों के विरुद्ध कुछ ना कुछ डिस्क्रिमिनेशन होता ही रहता है, एम्प्लॉयमेंट में जाओ, दूसरे जाओ, उनके बिहेवियर में जाओ, बैठना उठना वगैरह, वो भाई ही धीरे धीरे कम हो रहा है, ये हमारी कोशिश भी है, पर नेगेटिवली धीरे धीरे परिस्थिति ये भी हो, मैंने कहा ना कि बलात्कार बढ़ते जाते हैं, स्त्रियों की छेड़ती करना वो बढ़ता जाता है, सर्टन नेगेटिव थिंग्स आर ऑल्सो कंटिन्यू टू हैपन, कंटिन्यू टू इंक्रीज ऑल्सो, ये भी होता है। और कभी कभी हमारे लोग भी, मोरारजी देसाई की एक बात है, मोरारजी भाई देसाई की, he was never a pro woman person, he used to criticize women even in politics, और खास करके जब इंदिरा गांधी आई तो उसने इसी कमेंट्स की कि स्त्री तो इसी होती है, जब स्वभाव से सरमुख हत्यार होती है, स्वभाव से बहुत घातकी होती है, बहुत क्रूअल होती है, उन्होंने तो इसी इसी बात के किसी के वीमेन आर वेरी डिक्टेटोरियल बाय नेचर, ऐसा बोला इंदिरा गांधी के लिए, ऐसा बोला। जवाब उनको दिया मार्गरेट थैचर ने 1978 में, जब मोरारजी भाई लंदन गए और मार्गरेट थैचर वाज़ द प्राइम मिनिस्टर, और ब्रेकफास्ट पर जब बैठे तब मार्गरेट थैचर ने दिया उनको डांटा कि आप ये कहते हो स्त्रियों के लिए, एक स्त्री तुम्हारे वहां डिक्टेटर हुई, एक स्त्री तुम्हारे वहां ऐसी हुई, उसके लिए पूरी नारी जाति को इतना क्रिटिसाइज करते हो, इतनी टीका करते हो,
मोराजी भाई जरा नरम पड़ गए, सुनना पड़ा उनका। तो ये परिस्थिति थी। एक या दूसरे कारण से स्त्री ऊपर कुछ ना कुछ दोषारोपण करना, वो भी हमारे स्वभाव में। पुरुषों के लिए इतना नहीं करते हैं, पर स्त्रियों के लिए उसका उसका वाक निकालना, उसका गुना निकालना, उसके ऊपर कुछ ना कुछ नेगेटिव कमेंट्स करना, ये करना वगैरह। पुरुष की गलती होवे तो भी स्त्री को दोष देना। अरे विश्वामित्र और मेनका की क्या बात जानते हो? कि कामुक कौन था? कामुक था खुद ऋषि विश्वामित्र, मेनका के साथ जो संबंध हुआ। तो मेनका बदनाम हुई, विश्वामित्र तो ऋषि ही रहे। तो कहते हैं ना, कहते हैं ना कि ऋषि ये मुन्नि बदनाम हुई तो मुन्नि ही बदनाम होती हमेशा। वो ऋषि तो ऋषि रहे, वो तो पूज्य ही रहे। विश्वामित्र को किसी को ये टीका नहीं किया, लेकिन मेनका को, मेनका वैसे ही द वे वी लुक अपॉन फॉलन वीमेन, वैसे हम लोग परी करके आई ये थे वगैरह करके। तो यही से हमारे वहां गोवर्धन राम त्रिपाठी गुजरात के बहुत बड़े जिसने सरस्वती चंद्र लिखा, सरस्वती फिल्म भी आई थी, तो बहुत अच्छे राइटर साक्षर से बने। उन्होंने अच्छे ये कहा है कि नर जात सुखी से अहीं कहीं मालती स्वच्छंद सी। नर जात सुखी से अहीं कहीं मालती स्वच्छंद। नर जात पुरुषों की जात स्वच्छंद से मालती होगी, आनंद करती होगी, मजा करती होगी, लेकिन कहते हैं पर नारी ने रोया बिना नहीं कर्मा बीजू कही। नारी को तो रोना ही उसके नसीब में, तो ये बीजू कही नहीं है उसको। तो एक ऑब्जर्वेशन इस समाज का जो दर्पण है, इट इज ए रिफ्लेक्शन ऑफ द सोशल बिहेवियर, सोशल कॉन्डक्ट, सोशल हैपनिंग्स ऑफ द टाइम्स। मुझे एक विचार आता है कभी कभी कि अगर एक स्त्री जब श्रुतिकार होती तो क्या होता? हम पुरुष ही श्रुतिकार है, मनु श्रुति मनु नहीं लिखी, पर उसकी जगह पे कोई स्त्री अगर जो श्रुतिकार होती तो क्या परिस्थिति होती? एक विद्रोही लेखिका, बहुत बड़ी सोशल वर्कर भी थी, लेखिका भी थी, बहुत बड़ी अच्छी राइटर थी, इंटरनेशनली फेमस थी, अमृता प्रीतम। उसने बतलाया, उसने समझाया, वो कहती है आक्रोश पूर्वक, कहती है बहुत आक्रोश पूर्वक कहती है, ये कहती है आ जिंदगी माँ पर मैं इमने चौथर जो है कौरव की बात करती है, आ जिंदगी माँ पर मैं इमने चौथर जो या छे नवी नवी चौपट बिछाव, नई नई चौपट बिछावते हुए, पर मारू दर्द एक सीमा ने परसी गयू झारे में जोयू, बट मेरा दर्द केम टू ए लिमिट अनटॉलरेबल बन। जरे साहित्य नामे पण एक नवी चाल चल बदल गया छे, इवन साहित्यकार वो साहित्य के नाम से भी वैसी करता है। साहित्य में भी स्त्रियों को ये बदनाम करना, स्त्रियों को जो जो उनके हक है, एक मानव जात को जो हक होना चाहिए उनकी प्रति जो बिहेवियर कॉन्डक्ट होनी चाहिए वो छोड़कर कई कई साहित्यकारों ने भी ऐसा ही किया है। वो अमृता प्रीतम कहती है, वो कहती है इसलिए स्त्रियों को आह्वान देती है, शी सेज गेट अप राइज, उठ जाग, तूच तो तरु सुमान चाबी, यू आर द वन ओनली हु कैन अर्न सेल्फ रिस्पेक्ट फॉर यू। न समाज, नॉट द सोसाइटी, न धर्म, नॉट इवन द रिलीजन, न पति, न तेरा पति, न तेरा पिता, कोई भी, नो बडी विल अर्न एंड रिस्टोर योर सेल्फ रिस्पेक्ट। जे तारी आबरू नु लीलाम अटकावशे, तेरी आबरू की लीलाम अटकावशे, ये भी अगर जो हो तो तू जन्मो जन्म नी द्रौपदी छो, तू पांच तत्व नी काया छो, तू पांच तत्व ने पढ़नी छू, उठ मजबूत हो, खड़ी हो। ये अमृता प्रीतम कहती है, और कहती है इसी उसकी खुमारी थी, ये कदे एक नारी निंदा की कबर बन के रहेगी। ये अमृता प्रीतम कहती है कि ये कुमारी है, ये नारी निंदा की कबर बन के रहेगी। हम बाकी नारी को तो पूछते हैं, पूछते हैं समाज में, देखो कई कई हमारी बातें हैं, विरोधाभास जरूर होती है, क्या कहते हैं कभी और क्या वर्तन करते हैं।
माँ के लिए हम क्या कहते हैं, माँ तो एक स्त्री है, माँ भी एक नारी है। हमारे वहां बोटादकर कवि बोटादकर ने कितना अच्छा गीत लिखा है, कितना अच्छा, जननी माँ के लिए, माँ के लिए कहता है, जननी नी जोड़ सकी नहीं जड़े लोन, मीठा मधुने मीठा मेहुलार लोन, एती मीठी ते मोरी मात रे, जननी नी जोड़ सकी नहीं जड़े लोन, प्रभु ना ये प्रेम तणी पुतळी रे लोन, प्रभु ना ये प्रेम तणी पुतळी रे लोन, जगती जुदेरी एनी जात रे, जननी नी जोड़ सकी नहीं जड़े रे लोन। ये जननी, ये माँ, ये स्त्री, इसके लिए अच्छा गाया गया है, इतना अच्छा। कभी कभी मानते कि सच बात है, इट इज ट्रू, बट डू वी पुट, डू वी प्रैक्टिस इट। एक माँ एक जननी है जो पुत्र को, पुत्री को जन्म देती है, हैव वी एवर रिस्पेक्टेड हर लाइक दैट? माँ पुत्र का एक संबंध हो सकता है, बस समाज में, समाज है तो सोसाइटी एवर रिस्पेक्टेड कि माँ को ये करना वगैरह? हाथे गूंथे लेना हीरे जननी नी जोड़ सकी नहीं जड़े लोन, तो ये जननी है। शब्दानुप्रास भी जो गीत तो बहुत अच्छा है, आई थिंक वन ऑफ द बेस्ट पोएम्स गुजराती लिटरेचर में। अगर के मुझे पूछे कोई के भजन कौन सा, तो मैं कहूँगा वैष्णव भजन तो तेने कहिए, ये नरसिंह मेहता का लिखा हुआ है, वर्ल्ड वाइड उसकी एक्सेप्टेबिलिटी है, क्योंकि ये हरि का भजन वैष्णव जन तो तेने कहिए एप्लीकेबल टू एवरीबडी, इतनी अच्छी तरह से गाया भी जाता है और उसका ये भी है। और जो दूसरा का साहित्य में, जो गुजराती साहित्य में के कौन सी अच्छी कविता है, तो मैं कहूँ ये बोटादकर की जननी नी जोड़ सकी नहीं जड़े लोन, बहुत ये है। तो पत्नी बनना आसान है, लेकिन माँ बनना बहुत कठिन है। माँ ने कोई दारू विषामो नहीं, ए मदर नेवर रिटायर्स, उसको रिटायरमेंट होता है, शी इज ए मदर। उसका बच्चा जन्म दिया वो दिन 5 साल का हुआ तभी मदर, और वही बच्चा अगर 77 का हिया, वो हीराबेन हो गए 100 ईयर्स की, 100 साल की, तो भी, और उसका बेटा भारत का प्राइम मिनिस्टर बने 70 ईयर्स का, तो भी ए मदर इज ए मदर। उम्र में कोई फर्क पड़ता नहीं है, उसका भाव, जो वात्सल्य भाव जो होता है उसका, उसके पुत्र के लिए, उसकी पत्नी, उसके उसकी पुत्री के लिए, ये मदर नेवर रिटायर्स। माँ इज ए माँ, अ वुमन इज ए वुमन ऑलवेज। मैथिली शरण गुप्त ने बहुत अच्छा कहा है, वो कहता है, अबला जीवन हाय तुम्हारी यही करुण कथा, अबला जीवन हाय तुम्हारी यही करुण कहानी, आंचल में है दूध और आंखों में है पानी। माँ के लिए वही है, आंचल में है दूध है बच्चे को पिलाने के, और आंखों में हमेशा कुछ ना कुछ दुख दर्द वगैरह, आंखों में से आंसू ही निकलते हैं। ये आज अबला की, अबला का कहीं नाम ही का अबला कह, जिसमें बल नहीं है, जो अशक्त है वो अबला, तो स्त्री के लिए अबला कह गई। एक समाज है, इस समाज का निरूपण है, एक्सेप्ट सिचुएशन थ्रू आउट सेंचुरीज। आज हम थोड़ा थोड़ा सोचने लगे हैं कि भाई ये बात बरोबर नहीं है, या दिस इज नॉट राइट, इट नीड, मतलब क्योंकि हमने तो साहित्य है, साहित्य ने भी उनका एक कहा, एक मजूरी करानी, मेहनत करानी, ये करानी, तो साहित्य में अलंकार करके वो चढ़ा दिया, और कोई शर्म नहीं हमको ये करने में। दादा हाँ, बोलो। एक मिनट, आईडी बंद करू छु, बद्दा पाछा आवी जाओ, एवरीबॉडी प्लीज कम अगेन। दादा एक मिनट, आप पाछा आवी जाओ, पछि आईडी चालू करिए, आईडी बंद करी रही छु, सब लोग वापस आ जाइए। आईडी बंद करे छे,
हम्म।